नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ सभी बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज बात करेंगे हम होम्योपैथिक उन मेडिसिन्स की जो कुकर खांसी, वूफिंग कफ, ड्राई कफ में काम आती है। दोस्तों, वैसे तो होम्योपैथी लक्षणों के अनुसार है, जो बहुत ही लंबा प्रोसेस है, लेकिन फिर भी हम आपको अपनी प्रैक्टिस के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे सिम्टम्स बता रहे हैं जिनको आप घर पे ही यूज़ करेंगे तो आपको आराम मिल जाएगा। दोस्तों, ऐसी कुछ मेडिसिन्स हैं जो हमने क्लिनिकली बहुत अच्छे से ट्राई की है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। और डॉक्टर से यदि पेशेंट दूर भी होता है, यानी कि हमसे पेशेंट दूर भी होता है, रात को कोई परेशानी आती है, तो हम उनको मेडिसिन फ़ोन पे भी बता देते हैं, तो वो उनको हाथों हाथ ही आराम मिल जाता है। दोस्तों, उनमें से एक मेडिसिन है एकोनाइट। सर्दियाँ आ गई हैं, सर्दियों में जैसे हम तेज़ सर्दी लग जाती है, किसी कारण से हम लेट नाइट लौटते समय दिक्कत आ जाती है, सर्दी ज़्यादा लग जाती है, या मॉर्निंग में सुबह ऑफिस के लिए हम निकलते हैं तो सर्दी लगी जाती है। तो ऐसी कंडीशन में सर्दी लगने से आने वाली सूखी खांसी में आप एकोनाइट 30 सुबह दोपहर शाम, या बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो आप प्रत्येक एक घंटे के अंतराल में दो दो बूंदें टंग पे, या ग्लोब्यूल्स हैं तो आप उनको हर घंटे के हिसाब से यूज़ करें। आपकी खांसी रुक जाएगी। इसमें बहुत तेज़ खांसी आती है, गले में दर्द होता है, इस तरीके की खांसी एकोनाइट की सही हो जाती है। दोस्तों, दूसरी मेडिसिन है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा में खांसी आती है। खांसी तब तक आती है जब तक चिपचिपा म्यूकस बाहर ना निकल जाए। मॉर्निंग समय में ये बहुत ज़्यादा परेशान करती है, रात को भी सोने नहीं देती। तो ड्रोसेरा 30 को एक डोज देनी है, फिर 7 दिन तक आपको इंतज़ार करना है, इसको रिपीट नहीं करना। उसी से आपकी खांसी रुकती चली जाएगी। दोस्तों, अगली मेडिसिन है स्पोंजिया। स्पोंजिया में पूरा गला, यानी कि रेस्पिरेशन सिस्टम है, पूरा पूरा ड्राई हो जाता है, म्यूकस मेम्ब्रेन, और ऐसी आवाज़ आती है जैसे कुत्ता भौंक रहा हो, किसी लकड़ी के पट्टे को हम आरे से काट रहे हैं, जो खर खर एकदम सूखी ड्राइनेस आवाज़ आती है, यानी कि एकदम भौंकने की, भौं भौं की इस तरीके से आवाज़ आती है। तो उस मेडिसिन डिजीज़ में अपन स्पोंजिया टोस्टा 200 की सुबह शाम 10 साल से छोटे हैं तो 30 की सुबह शाम डोज आप यूज़ करें। बहुत ही बेहतर परिणाम आते हैं, और पहली डोज के बाद ही वो ड्राइनेस है, रफनेस है गले में, वो कम हो जाती है। दोस्तों, अगली मेडिसिन है कुप्रमेट। कुप्रमेट में कफ गड़गड़ाहट की आवाज़ के साथ खर खर करता रहता है, निकलता नहीं है, हल्का सा पीलेपन पे भी होता है, चेस्ट में भी ऐसा लगता है जैसे यहाँ से जकड़ गई हो। तो उस कंडीशन में आप कुप्रमेट 30 सुबह शाम 10 साल से छोटे हैं तो कुप्रमेट 200 सुबह शाम 10 साल से बड़े व्यक्तियों या बुजुर्ग के लिए बहुत ही बढ़िया परिणाम देती है। दोस्तों, अगली मेडिसिन है ब्रोमियम। खांसी आती है, चेस्ट में बीचों बीच दर्द होता है, जलन हो जाती है, सांस लेने में भी दिक्कत हो जाती है, ब्रोमियम आप लीजिए, बहुत ही बढ़िया आराम देगी। इसमें एक्सरसाइज करने पे थोड़ा सा आपको आराम महसूस होता है। दोस्तों, अगली मेडिसिन है रूमैक्स। रात में खांसी बहुत ज़्यादा उठ रही है, सूखी खांसी है, परेशान कर रही है, रूमैक्स 30 सुबह दोपहर शाम लीजिए। 10 साल से छोटे हैं 30 पोटेंसी, 10 साल से बड़े हैं 200 सुबह शाम आप यूज़ करेंगे, आपकी खांसी में पहली खुराक से आराम हो जाएगा। दोस्तों, एक मेडिसिन और है जो हर तरीके की खांसी में काम करती है, मैफाइटिस 30 को आप यूज़ कीजिए। सभी तरीके की खांसी में ये आराम देगी। ये खांसी रात में बहुत ज़्यादा आती है, सोने नहीं देती, दिन में बहुत कम उठती है। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे, वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले और आपको हम और बेहतर करने की कोशिश करें। थैंक यू दोस्तों।